आपको पहले क्या परेशानी थी? मेरे हार्ट की परेशानी, मेरा बाईपास हो गया, फिर मेरे को श्वास नहीं ले पाया, चला ही नहीं, बहुत तकलीफ थी। अच्छा अच्छा, अभी ठीक है? इम्यूनिटी इसके तो मैं बहुत अच्छा है मेरे को। अच्छा अच्छा, कितने डोज लेते हो आप? अच्छा, 2 वक्त लेती, 2 गोली। अच्छा अच्छा, इससे मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है आगे? नहीं, अभी तो अच्छा है, एकदम अच्छा है। कितना काम करूँ, कितना कुछ करूँ, हाँ हाँ, कभी थका हुआ लगता नहीं है। हाँ। और सीढ़ी चढ़ने के टाइम थकान लगती है? नहीं, पहले नहीं चढ़ सकते थे? ना, पहला मेरे को एक पगथिया ही नहीं चढ़ सकता। अभी तुम बोले तो मैं 10 वक्त नीचे उतरूं। अभी अच्छा है मेरे को। तो दूसरी दवाई जो लेते थे डॉक्टर वाली एलोपैथी, वो सब बंद कर दिया? ये सब बंद कर दिया, ये गोली ही चालू। खाली इम्यूनिटी चालू? हाँ, अनेक डायबिटीज की चालू। अच्छा अच्छा, ठीक है। डायबिटीज को एक टाइम लेती होगी। डायबिटीज में भी फर्क पड़ गया होगा? हाँ, बहुत फर्क पड़ गया है, अभी कंट्रोल में रहता है। कुछ भी खाओ, अभी सब खाती मैं। अच्छा, क्या अच्छा। चावल भी खाती, सब खाती, पर कुछ नहीं होता है। खा रहे हो? 5-6 महीने हो गए मेरे को। तब से ठीक है? हाँ, पहले हम आते थे तब आप सोई हुई रहती थी? हाँ, तब मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। हाँ हाँ, जैसे बीमारी है। हाँ, बीमार जैसा। तो क्या है कि हमको पानी देने की और बोलने के भी घर में घूमते पीते देखते हैं? नहीं, मेरे को कुछ समझना ही नहीं पड़ती। किसी को पानी मिल गया, बैठो के क्या, ऐसा मुंह में से आवाज ही नहीं निकला। उठ ही नहीं पाती थी ना? उठ ही नहीं पाती थी। नहीं, इंग्लिश के बारे में क्या? ना, अभी तो एकदम झट उठ जाती है। कैप्सूल के बारे में आपका क्या राय है? कैसी है कैप्सूल? अरे बहुत अच्छी है कैप्सूल। बहुत अच्छी है। क्या ठीक है।